खुश है, मज़े में है। मैं हूँ इरम और मैं अपने चैनल पर आप सभी को वेलकम करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। एंड आज मैं बनाने वाली हूँ टूटी फ्रूटी मैंगो मिल्क शेक वगैरह। कोई भी आप शेक बनाते हैं, मिल्क शेक वगैरह, लस्सी बनाते हैं, दही बनाते हैं या केक बनाते हैं, उसमें हम टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल करते हैं और बच्चे बड़े ही प्यार से उसे पसंद करते हैं, जो क्योंकि वो कलरफुल होते हैं तो सभी को पसंद आते हैं। मुझे तो बहुत टूटी फ्रूटी पसंद है, मेरी फेवरेट है। तो मैं बाहर जब भी मार्केट में जाती हूँ उसे ख़रीदने के लिए तो मुझे मिलती ही नहीं है, और मिलती है तो सिर्फ रेड कलर में ही मिलती है। तो मैंने सोचा कि चलिए काय के लिए इतना पैसा वेस्ट करें, घर में ही जब हम टूटी फ्रूटी बना सकते हैं तो मैं घर में ही टूटी फ्रूटी बनाऊंगी। अब तो आप भी देखिए किस तरह से मोस्टली कच्चे पपैये से टूटी फ्रूटी बनता है, लेकिन मैं आज वाटरमेलन के छिलकों से टूटी फ्रूटी बनाने वाली हूँ। आप भी देखिए कैसे। चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कलिंगड़ के छिलके लिए हैं। हमें ना दोनों पोर्शन निकालना है। ये जो सामने जो रेड जो है ना यहाँ पे, ये रेड तो इसे भी हमें निकालना है, और साथ ही साथ पीछे जो ग्रीन पोर्शन है उसे भी हमें निकालना है। अगर हम ये रेड पोर्शन निकालेंगे नहीं तो कलिंगड़ का जो पानी जो छूटता है वो छूटता रहेगा और हमारी टूटी फ्रूटी अच्छे से नहीं बनेगी। तो अब ये मैंने यहाँ पर रेड पोर्शन निकाल लिया है, और सिमिलरली अब हमें ये ग्रीन भी निकाल देना है। कुछ इस तरह हम छिलका उतार लेंगे, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह हम सारे कलिंगड़ के छिलकों को साफ़ कर लेंगे अच्छे से। ग्रीन पोर्शन निकाल लेंगे और वाइट पोर्शन के जगह पर जहाँ रेड होता है वो भी निकाल लेंगे। ये मैंने ऑलरेडी क्लीन कर लिया है अच्छे से। अब हमें क्या करना है, इनके छोटे छोटे पीसेस करने हैं। आप देखिए कितना क्लीन करना पड़ा। ये करने के लिए थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन मैंने कर दिया है। तो चलिए अब हमें इन्हें कट करना है अच्छे से। आपको इतने बड़े बड़े क्यूब्स रखने हैं। देखिए किस तरह कट करना है आपको। तो आप देख सकते हैं आपको ये साइज़ में कट करने हैं। देखिए इतने लार्ज क्यूब्स में आपको कट करना है। मैंने ये अच्छे से सारे कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं ये ऐसे ही। तो आप सोचिए ये टूटी फ्रूटी जब बनेंगे तो कितने क्यूट लगेंगे। चलिए अब हम इन कलिंगड़ के छिलकों को अच्छे से बॉईल कर लेते हैं पानी में। तो यहाँ पर मैंने स्टील का बर्तन लिया है। आप एल्युमिनियम का बर्तन बिल्कुल भी ना यूज़ करें, आप स्टील का ही बर्तन यूज़ करें इसके लिए। तो आपको क्या करना है, आपको ये कलिंगड़ के छिलके जो है ये पानी में बॉईल कर लेने हैं अच्छे से। अब जब तक हमारे कलिंगड़ के छिलके ये पक रहे हैं पानी में, हम चाशनी बना लेते हैं साइड में। तो यहाँ पर मैंने लिया है 3 to 4 कप्स ऑफ शुगर, और इसके अंदर 2 ग्लास ऑफ वाटर जाएगा। और अब हम चाशनी को पकने के लिए छोड़ देते हैं। सो यस, हमें चाशनी में चम्मच हिलाते रहना है ताकि जो शुगर है पानी में वो जल्द से जल्द घुल मिल जाए। चाशनी साइड में बॉईल हो रही है, तब तक हम हमारे कच्चे कलिंगड़ के जो छिलके हमने बॉईल करने के लिए रखे थे उसकी तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये किस तरह हाफ़ कुक्ड हो चुके हैं। इसे हमें पूरी तरह नहीं पकाना है, इसे सिर्फ हाफ़ कुक्ड ही रखना है। देखिए अब चाशनी में जो शक्कर थी वो अच्छे से घुल हो चुकी है, घुल मिल चुकी है। अब इसे अच्छे से बॉईल भी आ चुका है, देखिए आप। सो यस, यहाँ पर हमारी चाशनी रेडी हो चुकी है। मैं गैस फ्लेम बंद कर दूँगी, और अब हम यहाँ पर जो कलिंगड़ के जो छिलके हम पकने के लिए छोड़ दिए थे उसे हम निकाल लेते हैं। पानी हमें नहीं रखना है, हमें इसे अच्छे से ड्रेन कर लेना है।
मैंने वाटरमेलन के सारे क्यूब्स निकाल लिए हैं अच्छे से और अब यहाँ पर हम कलर लेने वाले हैं। मैं 4 कलर के टूटी फ्रूटी बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर लिया है, टोमेटो रेड कलर लिया है, येलो कलर और ये है ऑरेंज रेड कलर जो हम तंदूरी के लिए यूज़ करते हैं। अब हमने जो चाशनी बनाई थी उसे हम इक्वल अमाउंट में इन सब में डाल लेंगे। आपको गरम गरम ही डालना है इसमें। इसी तरह मैंने सभी में चाशनी डाल लिया है और कलर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं 1 टीस्पून वनीला एसेंस डाल दूँगी सभी में। और अब हमने जो ये वनीला एसेंस डाला है इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे सभी में। वनीला एसेंस भी अच्छे से घुल मिल चुका है। अब हम इसमें टूटी फ्रूटी के जो क्यूब्स थे वाटरमेलन के उसे हम एक एक करके डाल लेंगे सभी में। मैंने वाटरमेलन क्यूब्स अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम इन्हें 3 to 4 आवर्स के लिए सोक करने के लिए छोड़ देंगे। मैं वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनाना चाहती, तो अब 3 to 4 आवर्स के बाद हम इसे ड्रेन कर देंगे। कलर ऑलमोस्ट चढ़ चुका होगा टूटी फ्रूटीज़ को और हम इसे ड्राई कर लेंगे। 3 आवर्स हो चुके हैं और टूटी फ्रूटी ने सारा कलर जज्ब कर लिया था, तो मैंने शुगर सिरप ड्रेन कर लिया है और फिर इन टूटी फ्रूटीज़ को मैंने टिश्यू पेपर पे ऐसे ही फ़ैन के नीचे ड्राई करने के लिए छोड़ दिया है। हमें एक्चुअली इसे धूप में सुखाना चाहिए, लेकिन अभी बरसात का मौसम चल रहा है इसलिए मैंने इसे फ़ैन के नीचे सुखाना चाहा। 2 दिन हो चुके हैं और टूटी फ्रूटी अच्छे से सूख चुकी है। मैंने इसे फ़ैन के नीचे सुखाया है, इसलिए मैं इसे डीप फ्रीज़र में स्टोर करके रखूँगी। अगर आप इसे 4 to 5 डेज़ तक धूप में सुखाते हैं तो आपको डीप फ्रीज़र में स्टोर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपने देखा किस तरह मैंने कलिंगड़ के छिलकों का इस्तेमाल किया और टूटी फ्रूटी उससे बना के स्टोर किया है। तो अब आप भी घर में टूटी फ्रूटी बनाएं और स्टोर करके रखें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।